आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हल्दी टस्क आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में। ये कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद एक सिरप है। सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी हो, दोनों खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। बात करते हैं इसके अंदर कौन कौन से घटक होते हैं, तो इसके अंदर होता है अडुलसा, कंटकारी, डेरसाल, ज्येष्ठ मध, हळद, सुंठी, तुलसी, मिरी, मेंथॉल, देवखर, कपूर, नीलगिरी तेल और भी जड़ी बूटी इसके अंदर शामिल होता है। ये देखो हल्दी, अडोसा, कंटकारी, तुलसी। बात करें साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट जो देखने को नहीं मिलता है। बात करें इसे लेना कैसे है, तो बच्चों को आप 1 चम्मच यानी 5 ml दिन में 3 से 4 बार आप इसे दे सकते हैं। बात करें अडल्ट की, तो आप 2 चम्मच यानी 10 ml 3 से 4 बार दिन में आप इसे दे सकते हैं। हल्दी टस्क आयुर्वेदिक कफ सिरप ये आपको आयुर्वेदिक स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। ये महावीर एंड महावीर कंपनी का एक सिरप है। 80 रुपये इसकी प्राइस। समय के अनुसार प्राइस कम ज़्यादा होती रहती है। हल्दी टस्क आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।